सो गाइज़, वेलकम टू अवर चैनल। सो आज हम अपनी वीडियो का टाइटल बताते हैं माय गिफ्ट अनबॉक्सिंग, जो कि मेरा बर्थडे था 17 फरवरी को। तो मैंने अपनी वीडियो लेट डाल दी है, अभी लेट डाल रही हूँ मैं अपनी वीडियो, क्योंकि मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो बनाई थी तो उनको भी था कि वो जल्दी डालें, इस वजह से। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दीज आर अवर गिफ्ट्स। सो अभी मैं नाम तो नहीं बता रही हूँ मेरे गिफ्ट किस किस ने दिए थे, पर मैं इसकी अनबॉक्सिंग आपको दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हो। फर्स्ट गिफ्ट मेरा ये है। सो इसमें अनबॉक्सिंग सब कर रहे हैं, मैं कर रही हूँ, कभी कर रहा है, मम्मी कर रही है। एंड बहुत सारे गिफ्ट तो फैमिली की तरफ से ही थे और कुछ फ्रेंड्स की तरफ से भी थे। तो जल्दी से अभी देखते हैं कौन कौन से गिफ्ट मुझे मिले, और कमेंट्स में मुझे ये भी बताइएगा कि सबसे अच्छा गिफ्ट आपको कौन सा लगा। सो कमेंट्स में बताइएगा, और साथ के साथ गैस भी करती जाइएगा कि कौन से गिफ्ट में क्या क्या है, तो कमेंट्स में लिख सकते हो। गाइस, आगे की इमेज में मैं ये दिखाना भूल गई थी, पर मुझे इनकी काउंटिंग भी नहीं पता, तो आप पता नहीं कितने सारे हो गए हैं। तो थैंक यू फॉर वाचिंग गाइस। इफ यू लाइक आवर वीडियो, सो लेट्स प्रेस द लाइक बटन, सब्सक्राइब, एंड प्लीज प्रेस द बेल आइकन so that you can get our notifications when our video comes. So comment below which is your favorite gift in our video. So bye guys, stay home, stay safe. We will get our videos continued. Bye.